धरती की सबसे बड़ी जानवर ब्लू व्हेल का दिल 1 मिनट में सिर्फ 9 बार धड़कता है। वहीं दुनिया का सबसे छोटी पक्षी ह्यूमिंग बर्ड का दिल 1 मिनट में 1200 बार धड़कता है। नंबर 2, पेंगुइन ऐसा पक्षी है जो उड़ नहीं सकते, लेकिन ये 24 किलोमीटर प्रति घंटे की स्पीड से पानी में तैर सकते हैं। नंबर 3, वैज्ञानिकों का मानना है कि ज़ेब्रा की चमड़ी काले रंग की होती है और उन पर सफ़ेद रंग की पट्टी होती है, ना कि सफ़ेद चमड़े पर काले पट्टी। नंबर 4, तुरंत पैदा हुआ मगरमच्छ का बच्चा अपने निकलने वाले अंडे से लगभग 3 गुना बड़ा होता है। नंबर 5, मगरमच्छ का पाचन तंत्र इतना स्ट्रांग होता है कि वो लोहे की कील को भी हजम कर सकता है। नंबर 6, 10 लाख मच्छरों के लिए एक इंसान का खून